हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल वंस अगेन। तो गाइस, आपने इससे पहले के पार्ट में देखा कि कैसे हमने बाबा बद्रीनाथ के दर्शन सुबह नहीं कर पाए और फिर उसके बाद हम लोग माना विलेज गए। माना विलेज से वापस होने के बाद हमने शाम को बाबा के दर्शन किए। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे बाबा बद्रीनाथ के दर्शन प्राप्त किए।